बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर संविधान में सब उपचार करके हमें ये कहते हैं कि लाखों साल की टीबी को मैं थारी जड़ से काट चलाऊं और हिस्सा लियो या ना लियो थारा हिस्सा काट चलाऊं। बड़े बड़े तुम्हें मंच मिलेंगे, चढ़ियो या ना चढ़ियो, और बड़े बड़े तुम्हें कॉलेज मिलेंगे, पढ़ियो या ना पढ़ियो। जय भीम, नमः।